The chapter's name is Ratio Analysis, and I told you in the beginning that ratio analysis is something else, and the only word ratio is something else. Ratio is the proportion of two items, or you can say interrelationship or mathematical relationship between two dependable variables. Like there is a relationship between age and height. There is a relationship between income and standard of living. There is a relationship between price and demand, isn't it? ठीक है, तो डिपेंडेबल वेरिएबल्स में जब हम रिलेशन एस्टैब्लिश करते हैं तो उसे रेशियो कहते हैं। ये वो चैप्टर है जो मैथ्स में आपने 6th 7th क्लास में किया होता है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का, राइट? दैट इज अ टर्म, रेशियो। व्हेन आई टॉक अबाउट रेशियो एनालिसिस, देन रेशियो एनालिसिस इज अ टूल विच इज बींग यूज टू एनालाइज द फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द कंसर्न, और आमतौर पर हम बात करेंगे पब्लिक लिमिटेड कंपनी। दिस इज अ फाइनेंशियल टूल विच और टेक्निक which is being used to analyze the financial position of a company with the help of ratios. Ratios की help से जब मैं किसी company की financial position को study करती हूँ तो उसे ratio analysis कहते हैं. We have four categories of the ratios. One is, first category is liquidity ratios. Second category is solvency ratios. Third category is activity ratios. Activity ratios are also named as performance ratios or efficiency ratios or turnover ratio. Iske char naam hai. I am repeating: turnover ratio, performance ratios, efficiency ratios, and activity ratios. Charo. Theek hai? Then at last we have very very important category of the ratios, that is profitability ratios. Yesterday we counted in ke aage sab categories hain. These are the main categories. Four main categories of the ratios are the part of our syllabus. If I talk about the first category, in this category you will find two sub ratios. In this category we have four sub ratios. Here I think we have five, and here also five. ठीक है, यहाँ इधर four और five है. Overall 15 या 16 ratios हैं आपके syllabus में. And all ratios are formula based, right? हाँ जी. दोबारा बोलो. Activity क्या? Turnover ratios, performance ratios, efficiency ratios. नाम से पता चलता है दीज रेशियोज आर बीइंग कैलकुलेटेड टू जज द एफिशिएंसी ऑफ द कंसर्न, टू जज द परफॉर्मेंस ऑफ द कंसर्न. ठीक है, टर्नओवर क्यों कहते हैं, व्हेन वी विल स्टार्ट दिस कैटेगरी आई विल टेल यू. सो यस्टरडे वी स्टार्टेड विद द फर्स्ट कैटेगरी, दैट इज लिक्विडिटी रेशियो. अगेन आई एम रिपीटिंग द मीनिंग ऑफ लिक्विडिटी रेशियो. लिक्विडिटी का मतलब क्या है? योर अबिलिटी टू पे ऑफ योर शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज. कंपनी कितनी जल्दी जल्दी अपनी शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज की पेमेंट करती है. अगर टाइम पे आप अपने क्रेडिटर्स को पेमेंट कर देते हो, जब बीपी की मैच्योरिटी डेट आती है आप टाइम पे उसको पेमेंट कर देते हो, ड्रॉअर को, यू आर ड्रॉइंग इन दैट केस, राइट? आप टाइम पे बीपी की पेमेंट कर देते हो, आप अपने सप्लायर्स को कोई एक्सक्यूजेस नहीं बनाते, आप उनको टाइम पे पेमेंट कर देते हो, इट मीन्स यू आर लिक्विड एनफ. मैंने कल भी एग्जाम्पल दी थी क्लास में, करोड़ों की एफडीज बैंक में पड़ी है और ऑटो के थ्रू या फोर व्हीलर के थ्रू कोई सामान आ रहा है और उसने आपको ट्रांसपोर्टेशन का 2000 बिल मांगा. आपके पास कैश इन हैंड ही नहीं. यू जस्ट आस्क दैट पर्सन, यू वेट फॉर अ व्हाइल, आई विल बी सेंडिंग माय क्लर्क एंड ही विल गेट द अमाउंट विथड्रॉन फ्रॉम द बैंक एंड देन आई विल मेक द पेमेंट टू यू. इट मींस कि कैश इन हैंड की कमी है, मींस लिक्विडिटी पोजीशन इज नॉट सॉलिड. यू हैव टू कीप रनिंग कैश इन योर हैंड सो दैट यू कैन मेक योर डे टू डे एक्सपेंसेस इजिली. सो दिस टाइप ऑफ रेशियो विल बी स्ट्रेसिंग अपॉन द लिक्विडिटी पोजीशन ऑफ द कंसर्न. एंड अंडर दिस कैटेगरी यस्टरडे वी स्टार्टेड द फर्स्ट रेशियो, फर्स्ट सब रेशियो which we call current ratio. Formula बहुत आसान, क्योंकि ratio का नाम ही क्या है, current. So this will be stressing upon the current liquidity position of the concern. As current word we are using in the name of the formula, so our numerator and denominator are also being denoted with the prefix current. Current assets you have to take as a numerator and current liabilities you will be taking as denominator. So if anybody asks from you what it means, it is a ratio which establishes the relationship between. Ratio always establishes the relationship. ठीक है? So hereby the relationship or mathematical relationship or arithmetical relationship or accounting relationship is being established between these two terms which we call current assets and current liabilities. And if I say how I can judge कि that concern is having a good liquidity position, if that concern has double of current assets in comparison to the current liabilities. Okay, yesterday also we were discussing if some company is having 3:1, it's okay. Means current assets 3 guna jyada hai. Lekin if it is 4 times, 5 times, 6 times,
So we will say it is very, very high. No need to block the money in the current assets, you know. And you know why he is saying ki current assets should be double than current liabilities? Means current liabilities ki payment karne ke baad bhi paisa bach jayega. Theek hai, we will be having some money left after the payment of our current liability so that we can make the payment of our daily expenses. So that's why they made a rule. Or isse bolte hain ideal ratio, or isse bolte hain standard ratio, or we call it rule of thumb. Rule of thumb, that is a fixed ratio. If you want to judge some company's liquidity position, then you always see its current ratio, which should be equal to, or which must be equal to 2:1. Isse thodi si jyada ho gayi, 2.5:1 ho gaya, tolerable hai. 3:1 bhi ho gaya, tolerable hai. Lekin usse jyada agar hogi, to we consider it in the high category. That will not be okay for that company, right? So we have to do 6 illustration today. Let's see each and every, and one thing more. When you take current assets in the formula, you take current assets ki example boliye. Debtors hain, BR hai. Aage bolo, cash in hand hai, cash at bank hai, inventory hai. Is class mein hum stock ko inventory kaha karenge? Because in this class, inventory is a bigger term or a wider term. Because inventory includes in itself raw material, it includes in itself work in progress. Work in progress ka matlab kya hai? Yes, jo na to raw material raha, na hi finished goods mein abhi convert hua. Theek hai? And then ultimately the stock of finished goods is also being included here. You have to keep one thing in your mind that if in the question he is giving loose tools, word, if he is giving you spare, spare parts ही थे ना word यही था ना store and spares या spare parts के ठीक है loose tools का मतलब होता है छोटे मोटे पेच spare parts भी यही है मतलब आप manufacturing process run कर रहे हैं you have machinery आप advance में उसके छोटे मोटे पेच वगैरह खरीद के रखते हैं कि कल को अगर मशीन का कोई भी पेच या कोई भी पार्ट जाम हो गया तो हम इंस्टेंटली उसे चेंज करके उसे रनिंग कंडीशन में ले आएंगे वहां पे मैकेनिक की जरूरत भी नहीं हमारे अपने वर्कर्स उसे चेंज कर लेते हैं सो दो इट इज अ पार्ट ऑफ इन्वेंट्री बट फॉर करंट एसेट्स पर्पस और फॉर करंट रेशियो पर्पस दीज टू आइटम्स आर नॉट टू बी इंक्लूडेड इन करंट एसेट व्हाई बिकॉज दीज आर फॉर योर ओन कंजम्पशन दिस इज नॉट गोइंग टू बी कन्वर्टेड इनटू कैश एट एनी टाइम करंट एसेट में वो चीजें आनी है विच कैन बी इजिली कन्वर्टेड इनटू कैश विद इन अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स और लेस देन 12 मंथ्स ये तो वो दो चीजें हैं जो कभी आपने बेचनी थोड़ी ना ये तो आपने अपने यूज के लिए खरीदी है सो व्हेनेवर यू विल बी टेकिंग इन्वेंट्री फॉर द पर्पस ऑफ योर करंट रेशियो यू विल ऑलवेज बी एक्सक्लूडिंग दीज टू पार्ट्स एंड ऑन दिस द क्वेश्चन कैन ऑल्सो बी फ्रीड लूज टूल्स आर ऑलवेज टू बी एक्सक्लूडेड फ्रॉम इन्वेंट्री व्हाई इफ समबडी आस्क फ्रॉम यू व्हाई Because it can't be converted into cash, it is for our self-consumption. So these are the highlighting points of current ratio. Very, very important ratio. 22 illustration usne current ratio ki hi banayi. Theek hai? So we will be referring today illustration number 6. Open that page. Jitna maine bola ya jitna maine repeat kiya, jinhone kal lecture attend kiya tha, agar koi doubt hai, you can ask. Any doubt about any point, you can ask. Illustration number 6, page number 4.9. Come at page number 4.9, everyone. Yes, students. He is writing TP. TP ka matlab trade payable. That is 60,000. Whatever he is giving, I am writing. Yes. Jinhone kal lecture attend nahi kiya tha, unke liye ek nayi term hai working capital. He is giving 18 lakh. He is giving current liability 6 lakh and he asks calculate current ratio. Whenever in the question he asks the current ratio, main usi time uska formula likh leti hu. That is equal to CA over CL. CA is here not chartered accountant. CA here means current asset and this CL is current liabilities, right? Ab directly current liability is given in the question, but current asset kahin pe nahi hai. You know what is the definition or formula of working capital, it is a difference of current assets in current liabilities, which is given 18 lakh. So working capital ki main definition bhi banati hu, excess of current assets over current liabilities called working capital. Current assets mein se current liability agar minus kar di jaye, jo humare paas bachti hai, wo humari running capital hoti hai, jise working capital kehte hain. And working capital is always essential to be maintained for the payment of daily expenses. Hamesha.
हमारे बिजनेस में शायद आपने इकोनॉमिक्स में भी किया होगा, कैपिटल्स आर बेसिकली ऑफ टू और थ्री टाइप्स. वन इज वर्किंग कैपिटल, फिक्स्ड कैपिटल, वेरिएबल कैपिटल. ठीक है, जैसे कॉस्ट रहती है. ठीक, लेकिन अकाउंट्स में आप दो ही बातें याद रखना, वन इज फिक्स्ड कैपिटल एंड अदर इज वर्किंग कैपिटल. फिक्स्ड कैपिटल इज नॉट गोइंग टू चेंज सो फ्रीक्वेंटली, बट वर्किंग कैपिटल इज डेली चेंजिंग. लाइक आज का दिन है, टुडे इज थर्सडे. एक मैं सोल प्रोवाइडर की चाहे एग्जांपल ले लूं, सुबह उसके कैश बॉक्स में 18,000 रुपए थे. ठीक है, 5,000 का उसने सामान खरीदा, 6,000 उसकी सेल हुई, 18 में से 5 माइनस किया तो 13. इवनिंग में 6,000 उसने काउंट किया, मेरी सेल हुई 13 और 6 19. मतलब बिगिनिंग में आपके पास 18 थे आज के दिन में, और एंड में 19,000 रह गया. दैट इज व्हाट वी कॉल वर्किंग कैपिटल. ठीक है, डेली एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए जो आपके हाथों में डिफरेंस रहता है करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी का, उसे वर्किंग कैपिटल कहते हैं. सो कांट यू कैलकुलेट करंट एसेट हियर? यस, करंट लायबिलिटीज की वैल्यू आई विल पुट हियर. करंट एसेट्स आई नीड टू कैलकुलेट, वो उधर जाके एड हो गया. सो करंट एसेट्स आर 24 लाख. इस टीपी का मैंने कुछ नहीं करना बिकॉज टीपी इज ऑलरेडी इंक्लूडेड इन करंट लाइबिलिटी. ट्रेड पेबल्स का मतलब क्या है? दैट इज माई करंट लाइबिलिटी, और वो करंट लाइबिलिटी में ऑलरेडी एडेड है, उसको सेपरेटली नहीं लेंगे. फॉर्मूले में पुट करो, करंट एसेट्स आर 24 लाख, करंट लाइबिलिटीज आर 6 लाख. 4 के टेबल पे गया, 4:1. टू सम एक्सटेंट इट इज टॉलरेबल. हम तो चाहते हैं 2:1 हो, लेकिन इस कंपनी की करंट एसेट्स बहुत ज्यादा है करंट लाइबिलिटीज के कंपेरिजन में. इंटरप्रिटेशन सुनना, कंपनी शुड नॉट ब्लॉक मच मनी इन द करंट एसेट. और आमतौर पे हम ये मान के चलते हैं करंट एसेट्स का मेजर पार्ट इन्वेंट्री है. मींस हो सकता है कंपनी ने मैक्सिमम पैसा इन्वेंट्री में इन्वेस्ट किया हो, कल को वो इन्वेंट्री आउट ऑफ डेट हो गई, आउट ऑफ फैशन हो गई, आउट ऑफ डिमांड हो गई, तो बैठे बैठा आपको घाटा है. तो जितनी जल्दी हो सके करंट एसेट्स में से ब्लॉकेज ऑफ मनी हटाओ. ठीक है, या इसे कैसे 2:1 पे लेके आ सकते हैं? जो रेशो ऑलरेडी 4:1 है, इसे 2:1 पे कैसे लेके आ सकते हैं? यू सजेस्ट, कंपनी आपसे सजेशन मांग रही है, चलो बताओ. यस, इधर यू कैन डिक्रीज द करंट एसेट्स और यू कैन इंक्रीज द करंट लाइबिलिटी. इंक्रीज द करंट लाइबिलिटी, इंक्रीज द करंट लाइबिलिटी मीन्स यू हैव अ बिग स्कोप टू बाय द गुड्स ऑन क्रेडिट बेसिस. आपके पास इतने ज्यादा करंट एसेट्स हैं, कोई भी सप्लायर आपको उधार पे बेचने से मना नहीं करेगा बिकॉज ऑलरेडी यू आर एंजॉइंग अ वेरी गुड करंट रेशियो. यू नो करंट रेशियो इज ऑलवेज बीइंग कैलकुलेटेड फॉर योर ओन यूज एज वेल एज फॉर सप्लायर्स पर्पस. कोई भी बंदा मेरे को सामान उधार देने से पहले मेरी करंट रेशियो पूछेगा, फिर वो मेरे को उधार पे सामान बेचने को तैयार होगा. फॉर एग्जाम्पल, एक कंपनी की करंट रेशियो 0.5:1 है. व्हाट यू विल से? करंट रेशियो, मैं तो चाहती हूँ 2:1 हो. ऑलरेडी इसके करंट एसेट हाफ है करंट लाइबिलिटी के कंपैरिजन में. कोई इसको उधार में सामान बेचेगा? ऑलरेडी पोजीशन डिटेरियोरेट है भाई, लिक्विडिटी पोजीशन इज सो पुअर, सो वीक. कंपनी शुड वर्क ऑन इंप्रूविंग इट. क्या करो, लाइबिलिटीज की पेमेंट करनी शुरू कर दो कम से कम, ताकि ये इंप्रूव हो जाए. ठीक है ना? सो सच टाइप ऑफ क्वेश्चन कैन ऑल्सो बी आस्क्ड बिकॉज दीज आर इंटरप्रिटेशन बेस्ड. सी 7th इलस्ट्रेशन. Come at 7th illustration, you will find something different in every illustration. Come at 7th illustration, read it. Mere padhne se pehle padho khud. Example number 7. What he says? Yes, jaise hi working capital aati hai na, main uska formula likh leti hu pehle. Mere ko lagta hai kuch na kuch missing mere ko milega. Current assets minus current liability is equal to 10 lakh. उसके बाद अभी कोई बात नहीं हमारी बनने वाली, इसे इक्वेशन नंबर 1 का नाम दे दो. फिर से एक नई बात, जिन्होंने तो कल अटेंड किया था, दे कैन तो मेक अप देयर माइंड कि टोटल डेट्स का मतलब क्या होता है 45 लाख. देन ही इज गिविंग यू करंट लायबिलिटीज 40 लाख. बेटा जी, फॉर द एब्सेंटीज ऑफ यस्टरडे आई एम रिपीटिंग वन थिंग. वी ऑलवेज फॉलो द बैलेंस शीट इक्वेशन इन दिस चैप्टर. बैलेंस शीट इक्वेशन क्या कहती है? एसेट्स का टोटल लायबिलिटीज के टोटल के बराबर होता है हमेशा. अब हमारी प्लस टू क्लास में एसेट्स में क्या क्या आता है? नॉन करंट एसेट्स प्लस नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स, सीआई, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट प्लस करंट एसेट. लायबिलिटी पार्ट में हमारे पास क्या आता है? शेयर होल्डर फंड्स, एसएफ. शेयर होल्डर फंड्स का मतलब क्या? इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस प्रेफरेंस शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व एंड सरप्लस प्लस नॉन करंट लायबिलिटी प्लस करंट लायबिलिटी. इधर भी तीन चीजें, इधर भी तीन चीजें, दोनों का टोटल बराबर होना चाहिए. अब हमें क्वेश्चन में जो दे रखा है, जरा ध्यान से देखना,
टोटल डेट्स। टोटल डेट्स का मतलब क्या है? कंपनी के सिर के ऊपर चढ़े सारे कर्जे। यस नो, टोटल डेट्स इज इक्वल टू नॉन करंट लायबिलिटी प्लस करंट लायबिलिटी। टोटल डेट का मतलब क्या है? इसमें फिक्स्ड वाली लायबिलिटीज भी आनी है, करंट लायबिलिटीज भी आनी है, दैट ही इज गिविंग मी। और नॉन करंट लायबिलिटी खुद दे रहा है 40 लाख, कांट यू फाइंड करंट लायबिलिटी? क्योंकि मेरा स्ट्रेस किस पे है हमेशा? आई शुड हैव माय न्यूमरेटर विद मी, आई शुड हैव डिनोमिनेटर विद मी, एंड न्यूमरेटर इज माय करंट एसेट एंड डिनोमिनेटर इज माय करंट लायबिलिटी। मैं हमेशा फोकस करूंगी कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन में ऐसे यूज करूं कि मेरे पास करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज आ जाए। एंड हियर इज दैट, गेटिंग इट? तो करंट लायबिलिटीज कितनी आ गई आपके पास? वी गॉट करंट लायबिलिटीज, दैट इज 5 लाख। अब वर्किंग कैपिटल में करंट लायबिलिटी पुट कर दीजिए, करंट एसेट आ जाएंगे आपके पास, ये माइनस का साइन है, उधर जाके प्लस हो जाएगा। सो करंट एसेट्स यू आर गेटिंग 15 लाख। एनी डाउट टू एनीवन? कांट यू अप्लाई द फॉर्मूला नाउ? व्हाट इज द फॉर्मूला? करंट एसेट इज इक्वल टू करंट रेशियो इज इक्वल टू करंट एसेट्स ओवर करंट लायबिलिटी। 15 लाख डिवाइडेड बाय 5 लाख, दिस इज 3:1, टॉलरेबल, सेटिस्फेक्टरी। हम तो चाहते हैं 2:1 हो। इस कंपनी के करंट एसेट्स करंट लायबिलिटीज के कंपैरिजन में 3 गुना ज्यादा है, 3 times मोर देन द करंट लायबिलिटी। यहां तक कोई डाउट? वन न्यू थिंग यू लर्न, टोटल डेट्स इज इक्वल टू, पहले तो ये इक्वेशन याद रखो और नोट करके रखो बुक में, एसेट्स का टोटल किसके बराबर है? नॉन करंट एसेट्स, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट और करंट एसेट। लायबिलिटी साइड में क्या क्या आता है? अब की बार बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड और एसेट साइड नहीं है, लायबिलिटी पार्ट और एसेट पार्ट है, ठीक है? बैलेंस शीट का फॉर्मेट भी चेंज है कंपनीज का। दिस इज शेयर होल्डर फंड्स, एसएफ, व्हिच इंक्लूड्स इक्विटी शेयर कैपिटल एंड प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एंड रिजर्व एंड सरप्लस। देन नॉन करंट लायबिलिटीज व्हिच इंक्लूड्स डिबेंचर्स एंड बैंक लोन, राइट? एंड करंट लायबिलिटी एवरीवन नोस दैट इज योर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, दैट इज रेंट पेएबल, सैलरी पेएबल, और यू कैन से योर creditors, or you can have your BP, etc. Who will tell me the formula of BP? Trade payables ka formula kya? Haan bolo. Bilkul theek hai. Sum total of bills payable and creditors is named as trade payables. Trade payables is a wider term. Similarly, trade receivable is a wider term which includes BR and debtors in it. Right? Read next illustration. Fatafat. Jaldi jaldi ho na, because it is very easy. But again, the matter is that you need to retain it. You need to practice a lot. Then only you will be able to retain. Right? This is 9th. Turn the page. Okay, ji, 8th hi karwayenge. Turn the page. 8th pe aaiye. Yes, for the first time, current ratio he himself gives me. 2.5:1. मैंने यहीं पे फॉर्मूला लगाया और इक्वेशन बनाई। जो इंफॉर्मेशन मैं यूज कर सकती हूँ ना, मैं वहीं पे रुक जाती हूँ। आपकी भी हैबिट ऐसी होनी चाहिए, जिस इंफॉर्मेशन को आप यूज कर सकते हो वहीं पे रुको। करंट एसेट ओवर करंट लायबिलिटी इज इक्वल टू 2.5। मैथ्स में करवाया लूंगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो सकती है। सो हियर बाय करंट एसेट विल बी इक्वल टू 2.5 times ऑफ करंट लायबिलिटी। वो जैसे मर्जी करे, हमने आसान तरीके से करना, ठीक है? तो ये मेरे पास एक इक्वेशन बन के रह गई, इक्वेशन नंबर 1, कि करंट एसेट 2.5 गुना ज्यादा है करंट लायबिलिटी के। या तो एक्स मान के कहीं कर लेते हैं, कहीं ऐसे कर लेते हैं, बेटर है कि आप ऐसे करो, ठीक है? अब अगली इंफॉर्मेशन मेरे पास क्या है? यू विल एग्री कि हाँ मैम ऐसे कर रहे हैं, ठीक है? दिस इज इक्वल टू करंट एसेट्स माइनस करंट लायबिलिटी, एंड दैट ही इज गिविंग 60,000, राइट? तो करंट लायबिलिटीज मैं इधर ले आऊं या वैल्यू पुट करूं? पहले करंट लायबिलिटीज इधर ही लेके आओ। 60,000 प्लस करंट लायबिलिटी इज इक्वल टू करंट एसेट, ठीक है? अब करंट एसेट की वैल्यू पुट कर दें, इक्वेशन बन जाएगी ना, ठीक है? बनवाओ फिर इक्वेशन। 60,000 प्लस CL इज इक्वल टू करंट एसेट किसके बराबर है? 2.5 गुना ऑफ करंट लायबिलिटी, 2.5 CL। 60,000 को फिर से इधर ही रहने दो, ये उधर जाके माइनस हुआ 1.5 CL। इक्वेशन जैसे सॉल्व करते हैं, चेन में चलना है सारा कुछ। आगे CL की वैल्यू 60,000 डिवाइडेड बाय 1.5, डेसिमल हटा के ऊपर लगाया 40,000। एनी डाउट टू एनीवन अबाउट CL? कांट यू कैलकुलेट नाउ CA? पुट द वैल्यू ऑफ CL इन फर्स्ट इक्वेशन, कितना हो जाएगा? 41 लाख। डन। करंट एसेट्स आर 1 लाख,
करंट लाइबिलिटीज आर 40,000, हो गई ना वेरिफिकेशन भी, 2.5 का भी आंसर आया होगा, आंसर इज ऑलरेडी गिवन। अब की बार पूछा ही क्या था मेरे से क्वेश्चन में, करंट एसेट्स निकालो और करंट लाइबिलिटीज निकालो, आई कैलकुलेटेड डिफरेंट, ठीक है। अब अभी से पहले वाली सारी इलस्ट्रेशन में करंट रेशियो निकालने को बोलता था, करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटीज अपने आप दिए होते थे या हम खुद निकालते थे गिवन इंफॉर्मेशन की हेल्प से, अब की बार करंट रेशियो खुद ही दी हुई है एंड ही आस्क्ड टू कैलकुलेट न्यूमिरेटर एंड डिनोमिनेटर, तो कांट यू कैलकुलेट, सो दिस क्वेश्चन एज इट इज ही कैन पुट एंड ही कैन आस्क यू टू कैलकुलेट करंट एसेट्स एंड करंट लाइबिलिटीज, ही विल बी गिविंग यू द डिफरेंट ऑप्शंस। इसके तो छोटे छोटे सारे क्वेश्चन है, सारे ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के लिए, ठीक है। चलिए आगे, नाउ कम एट 9, फाइनली 9, रीड 9। So whatever rubbish was there, I removed that child, right? वैसे तो आप सभी को mute किया होता है, पता नहीं कौन सी option you used and you created the hell over the class. जिसको नहीं मन करता ना आया करो, और मेरे को लगता है क्योंकि मैंने waiting room disable कर दिया है तो any unauthorized entry was there. ठीक है, thank God that tools are with us. Yes, Gaurav, all the ratios will come in the exam. Activity ratios तक मैं पक्का करवाऊंगी, profitability ratio शायद नहीं हो पाएगी. First three categories we will try our best to complete, right? So let's proceed. Yes. Tenth illustration or ninth? Ninth पे आइए भाई, आप मेरे को बताएंगे इंफॉर्मेशन को कैसे यूज करेंगे। वर्किंग कैपिटल इज 7,20,000। जैसे ही वर्किंग कैपिटल मेरे पास आया, मैं वहीं पे रुक जाती हूँ और मैं फॉर्मूला लगाती हूँ, ठीक है। दैट इज करंट एसेट माइनस करंट लाइबिलिटी इज इक्वल टू 7,20,000। करंट एसेट इज इक्वल टू 720 प्लस करंट लाइबिलिटी, मैंने इक्वेशन बना के रख ली। आगे चलते हैं, वी हैव टीपी 40,000, वी हैव, सम्यक आपने बताना है क्योंकि ये बैक क्वेश्चन कल हमने किया है, क्या करूं, टीपी इज 40,000, अदर करंट लाइबिलिटीज आर 2,00,000, टेल मी। बिल्कुल ठीक है, करंट लाइबिलिटीज निकालने के लिए अदर करंट लाइबिलिटी में टीपी एड करेंगे। कनुबा, अगर अदर वर्ड ना लिखा होता तो क्या करते, तो करंट लाइबिलिटीज कितनी होती, अभी तो करंट लाइबिलिटीज बन गई दोनों को ऐड करके 240, मान लो अदर वर्ड ना लिखा होता तो करंट लाइबिलिटीज कितनी होती, एक मिनट, गलत है, तो कितना होता, ऊंचा बोलो, जो गिवन है मतलब 2,00,000 ही रहती, ठीक है। अगर अदर करंट लाइबिलिटी ना लिखा होता तो करंट लाइबिलिटी ऑलवेज इंक्लूड्स व्हाट, टीपी, ये तो लिखा है अदर करंट लाइबिलिटी मींस बाकी की करंट लाइबिलिटीज मींस इसको छोड़ के, सो वी नीड टू एड इट अप, पॉइंट इज क्लियर। तो अभी करंट एसेट कार्ड यू कैलकुलेट, ये 240 बन गया, 720 में 240 ऐड करो, इट कम्स टू मी 9,60,000। सो करंट एसेट्स आर विद यू, करंट लाइबिलिटीज आर विद यू, 9,60,000 डिवाइडेड बाय 2,40,000, यू विल हैव द आंसर, मेरे को लगता 4 पे जाएगा, ठीक है, 4:2। Done. Current ratio once again in front of you. अगला, hide the solution and start doing. 10th अपने आप करो. Solution को hide करो और अपने आप करना शुरू करो. हरी आप.